मेरे हाथ ठंड लग रही तुम्हें? बहुत तेज लगी ठंड। कह रहे बहुत तेज। इतने बड़े नेता हुए है कि ऑटो वाले, रिक्शा वाले, टेम्पो वाले। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे हो गए। मैं बहुत ही जुकाम हुई हूँ, मेरी आवाज़ से लग रहा है। तो आज नवरात्रि को दूसरो व्रत यानी ब्रह्मचारी मैया को, तो हम नहा चुके रेडी हो चुके, देख लो एकदम सब पूजा करने जा रहे हैं। नहा धो के एकदम फर्स्ट क्लास रेडी हुई है। माता रानी को बिल्कुल साफ सफाई कर दी हमने, देखा एकदम बर्तन वर्तन सब धोए दे। अब ना माता रानी की ग्यारी लगा दे और ऊपर दीपक जला दे। तो बस अब जल्दी से कर ले पूजा। जो मेरी ब्रह्मचारी मैया की जय। मस्त मस्त मौसम में घूम रही है, बट जुकाम बहुत ही तेज है। तुम लोगों को मेरी आवाज़ से लग रहा हो है, लेकिन जूस नहीं पिए। कल हमने जूस पी लो, हालत हुई मेरी डाउन, खस्ता हुई। तो देखो मेरे प्यारे चला रहे स्कूटी और हम ऐसे ही आए थे घूमन थोड़ा काम से। तो अब जा रहे हैं घर घूम फिर के। मौसम तो ऐसा लग रहा है कड़ाके की ठंड पड़ने लगी हुए। यार मेरे हाथ ठंड लग रही तुम्हें? बहुत तेज लगी ठंड। यार बहुत तेज लगी। हम तो जाके मेरे फुल कुर्ती पहन के आए हमने के भैया, हम आप ना पहने का है। तो ये आज सोमवार बाजार है, देखो जिन अंदर खूब बाजार लगू अपने बाद में मैं दिखाऊँ तो वीडियो में तुम लोगों ने देखी हुई है। तो बहुत ठंडा भैया, हम ट्रेन को बंद हो लेकिन नाइट में हम अब घर जा रहे हैं। अपने प्यारे को ले आए साईं बाबा के मंदिर, घूम कर यहीं से निकल रहे थे ना रोड से, तो ले आए थे। तो उनका कोरियर बहुत आता है। चाहे मेरे पापा, लवी मेरे पापा इतने बड़े नेता हुए है कि ऑटो वाले, रिक्शा वाले, टेम्पो वाले, कार वाले सब मिल जाता है। हाँ कहूँ मिले सब। बाबा के मंदिर में पूजा कर ली, मत्था टेक लो। जा रहे थे मंदिर में, तब नहीं मत्था टेक के जाए पापा के। और प्रसाद वगैरह हमने जो बच्चों बाबा को बोल रखो भूख करे जो नहीं करे बाके बाद सब चढ़ाइए। तो मेरे पास है तो सर ढूंढ लो। तो भैया वहाँ से लौट आए बाहर बहुत। अब देख लो सर आ रहे हैं, तुम जिम की बात कर रहे हैं। तो भैया मैं लौट के आए, मेरे सारे कोरियर आई है। भैया ऐसे कोरियर हैं तुम लोगों को दिखाना है सका वे दिखाने वाले कोरियर ना आए हैं। तो ये ऐसा हमें बता दो ना, और ऐसे मंगाए भैया पूरा ऐसा कर देता, पूरा बाजार ना होता। आँख में पता ना कहाँ घुसियो, आँख में पता ना कहाँ घुसियो, पूरा स्टॉक कर देता है। पूरे एक साल तक तो सांस डकारो नहीं ले पाता, ऐसे फुल हो याद, जैसे पेट फुल याद वैसे ही। तो भैया अंडरग्राउंड वाली चीज़ें हैं, उन्हें हम दिखाइए ना भैया तुम लोगों को। अंडरगारमेंट चुप। हाँ तो घर पहुँचिए, एकदम अच्छो लग रहा हो, बहुत अच्छा लग रहा हो। बेगूसराय को सब काम हुई हो मेरे। 1 तारीख से ज्वाइनिंग करे हैं वो, कागज़ वगैरह सब डॉक्यूमेंट कर दे आए, खाली एक आध चीज़ रही बस। और मेरी माता रानी ने मेरी बहुत मतलब सच में माता रानी, साईं बाबा और सब लोग मेरी बहुत मदद करते हैं। तो मेरी माता रानी की कृपा रही, उनको आशीर्वाद बनाओ। कॉल करने बोली थी, आज कॉल आई, बुलाओ कागज़ सबमिट करने के लिए, सब सबमिट कर दे ज्वाइनिंग के लिए बोली 1 वीक में। तो हमने 1 वीक से 2 वीक कर दे, क्योंकि 25 को जा रहे हैं हम खाटू श्याम। तो खाटू श्याम जाए तो खाटू श्याम 3-4 दिन को टूर है, तो फिर हमें छुट्टी लेने पड़ जाती। तो जाके हमारा हमने नवंबर से कहीं हम नवंबर में ज्वाइनिंग करिए। तो मेरी माता रानी अपना आशीर्वाद बनाओ, बस आपकी कृपा है, कृपा दृष्टि बनाए रखो माता रानी। तो भैया देखो हमने आरती वारती कर दी। आज ब्रह्मचारी मैया को दिन थो, आरती कर दी। ये देखो ज्योत जल रही है। जय मेरी माता रानी, सबके संकट मोचन माता रानी, सबको संकट दूर करो माता रानी, बस सब पे अपना आशीर्वाद बनाए रखो माता रानी। जय हो भगवान जी, सब मेरा भगवान जी सबकी रक्षा करो। कबो कोई दिक्कत परेशानी ना हो, कहो पे बस सबकी रक्षा करो। बस आरती वारती सब कर दी। प्यारे मेरे चले गए जिम करने के लिए। अब प्यारे आए हैं, तब प्यारे से पूछिए, प्यारे खाना ना खा के हम तो दूध ही पिए खाली। हाँ और प्यारे के लिए फिर कछु देखें, अब देख रहे तब तक थोड़े माता रानी को स्मरण कर ले, माता रानी डेन बैठ के।